आपका सवाल है, ऐसा कौन सा पेड़ है जिसे काटने पर बच्चे की तरह रोने की आवाज आती है? सही जवाब है मैंट्रिक पेड़। दुनिया का सबसे सुंदर फूल कौन सा है? सही जवाब है वाटर लिली। ऐसा कौन सा पेड़ है जिसे काटने पर खून निकलता है? सही जवाब है ब्लड पेड़।